आज हम बनाएंगे चिकन कढ़ाई, जिसके लिए हमें चाहिए 2 चम्मच घी। घी को थोड़ा गर्म होने देना है। घी को ज़्यादा गर्म नहीं करना आपने। चिकन हमारा फ्राई हो रहा है 2 से 3 मिनट तक। चिकन हमारा फ्राई हो गया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम एक प्याज, एक टमाटर, हरा लहसुन, और अब इसको हमें फ्राई करना है 1 से 2 मिनट तक। मसाला जो है हमारा फ्राई हो रहा है। इसमें डालेंगे हम 1 चम्मच कुटा हुआ अदरक, 1 चम्मच सब्ज मिर्च, और अब इसको अच्छे से पकाना है। मसाला हमारा तैयार हो रहा है। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच रेड चिली पाउडर। इसके बाद हल्का सा पानी लगाएंगे ताकि ये मसाला जो है ये नीचे से जले ना। अब इसमें डालेंगे हम 1 चम्मच नमक। मसाला हमारा तैयार हो गया है और अब इसमें डालेंगे हम चिकन। चिकन को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है मसाले में। अब 2 से 3 मिनट के लिए इसको पकने के लिए छोड़ देना है। अब चिकन जो है हमारा तैयार हो रहा है। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा पानी। पानी डालने के बाद थोड़ी देर इसको पकने के लिए छोड़ देना है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।